बेटा मिठू चूरी खानी बेटे ने। हाँ आजा। चलो मिठू अपने घर जाके सो बेटे, उठो। नहीं जाना घर, मेरे पास सोना है मिठू। मिठू मिठू चूरी खानी है बेटे ने। अल्लाह हो सुभान अल्लाह सुभान। मिठू पूरा बोलना बेटे, सुभान अल्लाह बोले बेटा, सुभान अल्लाह बिस्मिल्लाह अल्लाह हो। मिठू सुभान अल्लाह बोल दे बेटे। अल्लाह हो सुभान अल्लाह। मिठू बेटा बोल दो, दिल नहीं कर रहा बोलने को। किसने मारा मेरे बेटे को? किसने मारा मेरे बेटे को?